इतनी है, देखो ये इतनी है जी, ये ग्राउंड क्लियरेंस की देखो भाई, मैंने पूरी नीचे कर रखी है इसे। आपको एक स्पोर्ट्स कार चाहिए, आपको लग्जरी भी उसके अंदर फील करनी है, कंफर्टेबल भी चाहिए, 4 दोस्तों को भी बिठाना है, लग्जरी असली लग्जरी फील कराना और स्पोर्ट्स कार का फील लेना, तो वो यही गाड़ी है। जो इसको रोड अपीयरेंस जो इसको मिलती है जब लोग इसे देख, मैंने स्पोर्ट्स पे करके इसको चलाने की कोशिश करी और स्पोर्ट्स पे जो आरपीएम है वो एकदम से सुई जो है वो बिल्कुल ऊपर चली गई। I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em, done extending out my arm. Made a lot of money from my poems, been around it, now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, I'm on my way up, going up now. And I ain't never gonna touch down. I ain't never gonna touch down. No, I ain't never gonna touch down. यो एवरीवन, दिस इज इरफान एंड वेलकम टू माई कंट्री माई राइड। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है माई कंट्री माई राइड के एक और इंटरेस्टिंग लग्जरी एपिसोड में। आज का जो एपिसोड है वो डेडिकेटेड है पोर्श को आप जो भी इसे कहें। एक दिलजीत भाई का गाना मुझे बड़ा याद आता है इस गाड़ी को देख के कि पैनामेरा पोर्श मेरे थल्ले कुमदा में कल्ले। तो आज ये जो गाड़ी है ये आ चुकी है TCM दिल्ली के स्टॉक में। ये है पोर्श पैनामेरा डीजल के अंदर। गाड़ी बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, तो सोचा आपको दिखाते हैं और बताते हैं कि पोर्श पैनामेरा में क्या क्या फ़ीचर आते हैं। और जिस किसी भाई का भी मन हो पोर्श पैनामेरा ख़रीदने का तो वो कांटेक्ट कर सकता है TCM दिल्ली पे। आपकी स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है वो आपको TCM दिल्ली पहुंचाएगा और इस गाड़ी के नज़दीक ले जाएगा। तो आज की जो गाड़ी है ये है 2014 मॉडल। तो 14 मॉडल की आज हम कंडीशन देखेंगे जो TCM दिल्ली पे खड़ी हुई है कि क्या कंडीशन है। सबसे पहले देखते हैं गाड़ी की पूरा वॉक अराउंड मैं आपको दिखाता हूँ, जिसमें हम पूरी बॉडी लाइन देखेंगे गाड़ी की कि कैसी बॉडी लाइन है। अगर आप साइड से इस टाइम देख पा रहे हो इस गाड़ी को तो आपको काफ़ी ज़्यादा लो लगेगी। अगर आप काफ़ी दूर से देखेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा लंबी गाड़ी लगेगी, लॉन्ग व्हील बेस, और साथ ही साथ इसकी ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा लो है। हालांकि सच्चाई की बात यह है कि मैंने अभी इस गाड़ी को लो कर रखा है। इसके अंदर हाइट एडजस्टेबल आता है, आपको हाइट आप चाहे तो कंट्रोल कर लें। तो अभी जो फ़र्क है वो इतना सा है जी, ये देख लो बिल्कुल लो है ये। अब चलते हैं पीछे। इसके अंदर 2 कॉम्बिनेशन आपको दिखते हैं, ब्लैक कलर के रिम दिखते हैं, ब्लैक कलर की छत दिखती है, वाइट टोन है गाड़ी का। और पीछे से जो टेल लैंप्स है वो देखिए, और पीछे से ब्रांडिंग देखिए पोर्शे की कितनी शानदार ब्रांडिंग है। इसके अंदर आपको ड्यूल एग्जॉस्ट मिलता है क्योंकि ये एक 3 लीटर इंजन कार है, डीजल इंजन, बहुत उम्दा है। अब पीछे से इसका मैं आपको बूट स्पेस दिखाता हूँ। चाबी देख लीजिए आप भाई, पोर्शे की जो चाबी है ना वो काबिल तारीफ़ है कि मतलब मज़ा आ जाता है देख के। बूट ओपन करता हूँ एक बार, इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट है तो ये बूट ओपन हुआ। यहाँ पर आपको एक स्पेयर व्हील मिलता है। बूट स्पेस काफ़ी डिसेंट है इसके अंदर जो आपको दिखता है। अब इसे बंद करते हैं तो यहाँ पर बटन दिया हुआ है, तो इसे ऐसे कर दिया हमने बंद। अब आप इस तरफ से बॉडी लाइन देखिए गाड़ी की, क्या बॉडी लाइन है गाड़ी की। अब अगर बात करें इसके रिम्स की, अलॉय व्हील्स की, तो एक बार अलॉय व्हील्स भी चेक करते हैं। यहाँ पे पोर्शे की आपको ब्रांडिंग दिखती है। अब ये कॉन्टिनेंटल्स के टायर डले हुए हैं इसके अंदर, और जो इसकी टायर प्रोफाइल है वो है 275 45R 18 इंचेस के स्टॉक अलॉय हैं। और लिटरली बता रहा हूँ उसकी ग्राउंड क्लियरेंस देखो आप, इतनी है, देखो ये इतनी है जी ये ग्राउंड क्लियरेंस की। देखो भाई मैंने पूरी नीचे कर रखी है इसे। इस गाड़ी का मज़ा ही ये है इसे लो करके चलाने में। अभी एक भाई यहाँ से जा रहे थे तो उन्होंने ऐसे ही पूछा, अक्सर लोगों को नहीं पता होता, जब मेरे को नॉलेज नहीं थी मुझे भी नहीं पता था, तो वो कहते हैं कि क्या आप फरारी शूट कर रहे हैं। मैंने कहा हाँ जी आप फरारी ही शूट कर रहे हैं, ये फरारी से भी कम नहीं है क्योंकि बहुत ही शानदार गाड़ी है। अब सबसे पहले आप ये देखो कि इसकी हाइट कैसे एडजस्ट होती है गाड़ी की। अब ये देखो, अब देखो आपको जो डिफरेंस है वो साफ़ पता लग रहा होगा हाइट का, ठीक है। अब यही डिफरेंस था जो मैंने आपको दिखाना था। अभी गाड़ी स्टार्ट है तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ आगे से। स्टार्ट होने के बाद जो इसके हेडलैम्प्स है वो किस तरीके से वर्क करते हैं। मैं एक बार पूरी लाइट ऑन कर देता हूँ। तो अभी ये देखिए, अभी लाइट जो है वो ऑन हो चुकी है और ये देखिए
शानदार हेडलैम्प्स हैं और सब्सक्राइबर भी आ चुके हैं। ये देखो शूट करते करते कैसे हो। बढ़िया। सबको एक बार हेलो कर दो। हेलो भैया, हेलो ऑडियंस। मैं स्पेशली वहाँ से देख के आया कि भाई कोई शूट कर रहा है, इरफान भैया ही हो सकते हैं और कोई होगा नहीं। तो भैया बहुत अच्छा काम चल रहा है आपका, मतलब मैं कैसे लग रही है गाड़ी? ब्यूटी। आओ भाई के साथ थोड़ा रिव्यू करते हैं। अब बताओ तुम्हें क्या क्या लग रहा है, कौन सी गाड़ी है ये? अच्छा पोर्श। मैं पोर्श का फ़ैन रहा हूँ बहुत, कायन मैंने रखी है 1-2 महीने, लेकिन बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के वाइज भी हो तो पोर्श मानी जाती है। ये पोर्श पैनामेरा है। अब तुम्हें क्या लगता है क्या मॉडल होगी ये गाड़ी, किस मॉडल की लग रही है, कौन सा साल की लग रही है? तो अगर मैं देख के बताऊँ तो आई थिंक इट्स 2017 से नीचे मेरे को लग नहीं रही है। देखो अब ये सब्सक्राइबर का बिल्कुल मतलब जेन्युइन फीडबैक है जो ये कह रहे हैं इनको 17 लग रही है, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग दिस इज़ अ 2014 मॉडल कार। दिस इज़ एन अल्टिमा ना। चलिए थैंक यू सो मच भाई, थैंक यू सो मच। ऐसे ही आप लोग जब हमें मिलते हैं तो हमें बड़ी खुशी होती है। अब लाइट इस टाइम इसके ऑन है, थोड़ी सी करीब से देखते हैं। पोर्श की जो लाइट है वो ऐसा लगता है कि किसी की आंख उठा के ना डाल दी हो इसके अंदर। बिल्कुल प्रोजेक्टर ऐसा ही फील दिलाते हैं और काफ़ी ज़्यादा दिखते भी हैं ऊपर से प्रोजेक्टर। अगर आप यहाँ से देखोगे तो लाइट की जो शेप है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। अगर आप दूर से इस गाड़ी को देखते हो तो आपको ये कहीं ना कहीं फरारी लैम्बोर्गिनी से भी कम नहीं लगती है, क्योंकि यही फील है गाड़ी का। अब वो जो इंच है ना वो दिखाता हूँ मैं आपको, वो जो गैप आया है। अब पहले आपने देखा था टायरों पे गैप कितना था, पहले मैं इतना कर रहा था, अब ये देखो काफ़ी फ़र्क दिख रहा है आपको। अब काफ़ी नीचे से भी, यहाँ से भी, ये देखो अब ये देखो। अब पहले क्या था मैं ऐसे कर रहा था, अब ये देखो अब मुझे पूरा हाथ गेट निकालनी पड़ रही है। तो इसके अंदर हाइट कंट्रोल भी आता है जो कि एक बहुत ही अच्छा फीचर है। अब एक काम करते हैं, पीछे बैठते हैं इस गाड़ी के कि पीछे से क्या स्पेस है इस गाड़ी का। ये 4 सीटर कार है। इसका डोर जो है वो देख लीजिए आप किस कंडीशन में है इसका डोर। यहाँ पे आपको कर्टन्स मिलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कर्टन है जी। तो अब आप देख सकते हैं ये सीट किस तरीके से एडजस्ट हो रही है और यहाँ पे काफ़ी लेग रूम बन गया। और आगे वाली जो सीट की शेप है वो भी आप देख लीजिए कितनी शानदार है। अब पीछे मैं आपको दिखाता हूँ, बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कॉकपिट जैसी कोई चीज़ बन गई हो। ठीक है, यहाँ से आप वहाँ नहीं जा सकते, वहाँ का बंदा यहाँ नहीं आ सकता, टापना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बीच में पूरा कंसोल आपको दिया हुआ है जिसमें आपको 4 जोन क्लाइमेट कंट्रोल AC मिलता है, 2 जोन पीछे के, 2 जोन आगे के। यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो देख लीजिए, कप होल्डर है, पीछे कर्टन को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे बटन भी दिया हुआ है। ठीक है, 2 रेयर AC वेंट है, आर्मरेस्ट यहाँ पे दिया हुआ है, जिसके साथ कुछ स्टोरेज आपको यहाँ मिल जाती है। बाकी ओवरऑल आप 2014 की जो कंडीशन है वो देखिए वो किस तरीके की है, क्योंकि इसके अंदर ऑडियो सिस्टम भी अगर आप देखेंगे तो आपको मिलता है बाय बोस। और मज़ा है जी इस गाड़ी का, मतलब कहते हैं ना जिसे मतलब लग्जरी, असली लग्जरी फील कराना और स्पोर्ट्स कार का फील लेना, तो वो यही गाड़ी है कि। और डोर भी काफ़ी हैवी है इसकी वजह से। आपको एक स्पोर्ट्स कार चाहिए, आपको लग्जरी भी उसके अंदर फील करनी है, कंफर्टेबल भी चाहिए, 4 दोस्तों को भी बिठाना है, क्योंकि स्पोर्ट्स कार अक्सर 2 सीटर ज़्यादा आती हैं, तो आप पैनामेरा को कंसीडर करके अपनी स्पोर्ट्स कार का ड्रीम भी पूरा कर पाएंगे और अपने दोस्तों के साथ एंजॉय भी कर पाएंगे, लंबी लंबी ड्राइव और अपनी फैमिली के साथ भी कर पाएंगे। अब इसके आगे बैठते हैं और आपको समझाता हूँ कि आगे से कैसी है गाड़ी दिखने में और क्या कंडीशन और क्या क्या फ़ीचर मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर, वो देखते हैं आइए। अब ड्राइव पे जाने से पहले मैं आपको 2 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट दिखाता हूँ। अक्सर किसी भी गाड़ी का बूट ओपन करने के लिए बड़े डिफरेंट बटन्स होते हैं। अब पोर्श के अंदर जब आप देखते हैं तो आप समझ नहीं पाते कि डिक्की कहाँ से खुलेगी। अगर आपके पास बाई चांस की नहीं है, अभी गाड़ी स्टार्ट है, मेरे पास की नहीं है, मैं कहाँ से खोलूँगा? थोड़ी देर मुझे लगी, फिर उसके बाद पता लगा जी ये ग्लास के पास ये बटन है, इस बटन को प्रेस करूँगा और ये बूट ओपन हो जाएगा। तो ये देख रहे हैं, ये भी एक फ़ीचर है। अभी एक चीज़ और दिखाता हूँ इसके अंदर, जो कि आपको BMW 7 सीरीज़ के अंदर तो मिलता ही मिलता है, बट पोर्श पैनामेरा के अंदर भी आपको मिलता है। इसके अंदर सॉफ्ट क्लोज डोर है, डोर को सिर्फ इतना रखना है, ऑटोमेटिकली बंद होगा। सेम यहाँ पे हल्का सा मैं रख दूँगा। आप चलते हैं फिर इसकी ड्राइव पे आइए। हाँ जी, तो अब ड्राइव शुरू करने से पहले मैं आपको पोर्श पैनामेरा के अंदर क्या क्या फ़ीचर आते हैं वो बताता हूँ। अगर आपने पोर्श कायन देखी है तो अंदर से तकरीबन वैसा ही इंटीरियर मिलता है, बट डैशबोर्ड थोड़ा सा डिफरेंट आपको दिखता है इसके अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी मतलब कलर कॉम्बिनेशन में है। और साथ ही साथ सबसे अच्छी चीज़ क्या है पोर्श पैनामेरा में कि ये जो पोर्श के कंसोल्स होते हैं ना, ये आपको कहीं ना कहीं एक मतलब जेट का फील देते हैं, मतलब एक पावरफुल गाड़ी का फील देते हैं। यहाँ पे आपको क्या क्या कंट्रोल मिलते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सारे आपको AC के टेम्परेचर कंट्रोल मिलते हैं, 2 जोन क्लाइमेट कंट्रोल AC मिलता है। यहाँ पे आपको हाइट लिफ्टिंग का जो मैंने आपको बताया था, हाइट आप यहाँ से लिफ्ट कर सकते हैं इस गाड़ी की, ये आपको बटन दिया हुआ है। फिर यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल दिया हुआ है। फिर उसके साथ अगर आप इधर देखेंगे तो ये कर्टन का बटन है यहाँ पे, इसे मैं दबाता हूँ तो पीछे वाला जो कर्टन है वो एडजस्ट होता है यहीं से। बाकी इस गाड़ी के अंदर काफ़ी सारे मोड आते हैं, हालांकि हम इसे नॉर्मल मोड पे चला रहे हैं। बाकी इसकी पावर बहुत शानदार है। स्पोर्ट्स मोड में भी ये गाड़ी, मतलब स्पोर्ट्स मोड में तो मैं आपको क्या ही बताऊँ, मतलब कहाँ ही पहुँच जाएगी ये। स्पोर्ट्स मोड में तो ये गलत ही हो जाती है, तो मैं इसे स्पोर्ट्स मोड में नहीं चला रहा अभी तो। अब यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर आपको सिगरेट लाइटर मिलता है, कप होल्डर मिलता है और यहाँ पर आपको एक डिसेंट स्टोरेज मिलती है।
कुछ भी चीज़ रखने के लिए। और आप अपने फ़ोन रख सकते हैं यहाँ पे, जैसे हम अपने 2 फ़ोन रख सकते हैं, तो ये आपके लिए कन्वीनियंट है। और जो सीट है, जो आप सीट देख पा रहे हैं, ये सीट की क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगती है। मैंने आपको कहा है कि स्पोर्ट्स कार का फ़ील अगर आपको लेना है तो आपको पोर्श पैनामेरा अगर आप लेंगे तो स्पोर्ट्स कार का आपको पूरा फ़ील मिलेगा, वो वाली बातचीत है। अभी इस गाड़ी को मैंने ऊपर कर रखा है, मैं इसे लो करके ही चलाऊँगा गाड़ी को। तो अभी एक काम करता हूँ, मैं इसे लो कर देता हूँ, बटन दबाऊँगा तो ये गाड़ी लो होना शुरू हो जाएगी। अभी ये नीचे जा रही है। इसे लो करके जो चलाने का फ़ील है, और जो बंदे देखते हैं ना जब लो प्रोफाइल में ये गाड़ी चलती है बिल्कुल नीचे ग्राउंड से चिपक के, तो इसका अलग ही फ़ील आता है और वही इसकी प्रोफाइल को बहुत ज़्यादा इन्हांस करती है। रिवर्स पार्किंग कैमरा देखते हैं, ज़्यादा कोई एचडी कैमरा तो इसके अंदर नहीं मिलता अपने को, बाकी आप देख लीजिए जो कैमरे की जो क्लैरिटी है वो कुछ ऐसी है। अभी इसे लेके चलते हैं डी में और देखते हैं कि क्या इसकी आउटपुट है। और उससे पहले हम इसके अंदर एक गाना चला देते हैं। आप थोड़ा बॉस का जो ऑडियो सिस्टम है वो भी थोड़ा इन्जॉय करो। फ़ोन को रखा साइड में, आवाज़ बढ़ा दी। Pressure turned the stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough. Sugar coated like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I own 'em. Done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now. I'm up now. 20,000 on a bus down. A bus down. I'm on my way. I'm going up now. Up now. And I ain't ever gonna touch down. Touchdown. देखा क्या फील है भाई साहब। अभी मैंने स्पोर्ट्स पे करके इसको चलाने की कोशिश करी और स्पोर्ट्स पे जो आरपीएम है वो एकदम से ही सुई जो है वो बिल्कुल ऊपर चली गई। मतलब इतना मज़ा आता है इस गाड़ी को ड्राइव करने का। और जो लोग जो इसको रोड अपीयरेंस जो इसको मिलती है, जब लोग इसे देखते हैं तो वाकई लोगों को बड़ी खुशी होती है कि देख के कि यार कितनी सुंदर गाड़ी जा रही है। तो यही है इसकी कुछ ड्राइव चलने में बहुत मज़ेदार है। डीजल कार है, हालांकि ज़्यादा इसकी एवरेज इतनी है नहीं, 10 से तो बहुत कम ही इसकी आपको माइलेज मिलती है, बट चलाने का फ़ील है, ठीक है, लग्जरी का फ़ील है इस गाड़ी के अंदर। और ये जो क्वालिटी है, ये क्वालिटी है 2014 मॉडल कार की जो खड़ी हुई है TCM दिल्ली पे। अगर आपको इसको अपना बनाना है तो मुझे उतर के आपको इसकी डील बतानी पड़ेगी। तो आइए फिर उतरते हैं इस गाड़ी से। हाँ जी, तो अब वक्त आ चुका है पोर्श पैनामेरा की आपको डील बताने का और बताने का कि किस प्राइस रेंज में ये ब्यूटीफुल कार अवेलेबल है TCM दिल्ली पे। नई गाड़ी की बात करूँ तो 1 करोड़ प्लस आती है पोर्श पैनामेरा अगर आप ब्रांड न्यू लेते हैं। ये है 2014 मॉडल, सिंगल ओनर डीजल ये कार है। 33,000 चली हुई है, विद रिकॉर्ड है। और गाड़ी की जो कीमत रखी हुई है TCM दिल्ली पे आप सबके लिए फॉर सेल, वो है 48 लाख रुपीज़ एंड 75,000, यानी 48,75,000 रुपये की है इस गाड़ी की डील। अगर आपको ये गाड़ी समझ में आती है तो आपकी स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, आप श्योरली कॉन्टैक्ट करके अपनी डील को क्रैक कर सकते हैं। नहीं तो किसी और भी प्रीमियम लग्जरी गाड़ी की इंक्वायरी कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि कैसी लगी आज की आपको ये गाड़ी। और इसी नोट के साथ हम आपसे मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सब अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़ एंड सी यू अगेन। I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow.